वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आपको माइक्रोवेव में झटपट से आलू के चिप्स बनाने सिखा रही हूँ। इससे पहले भी मैंने आपको माइक्रोवेव की छोटी छोटी रेसिपीज दी थी। तो अब मैं मैगी बनाना सिखाया था, आलू उबालने वगैरह सिखाए थे। अब उसी सीरीज में मैं ये दिखा रही हूँ। इसके लिए हमें जो जो चीज़ें चाहिए, ये देखिए मेरे पास 3 आलू हैं। थोड़े बड़े हों तो ठीक रहते हैं। और एक मैंने स्किन के साथ लिया, 2 की मैंने स्किन उतार दी। और हमें चाहिए थोड़ा सा ऑयल। और ये अगर आप डालना चाहें तो चाट मसाला, नहीं तो नमक और काली मिर्च भी आप डाल सकते हैं। और इसके लिए हमें चाहिए जो ग्रेटर होते हैं, आम घरों में होते हैं, इससे हम इसको पील करेंगे। हम इससे भी कर सकते हैं और इससे भी कर सकते हैं। मैं आपको दिखाती हूँ कैसे करना है। ऐसे लंबा करके इसको ऐसे। ये देखिए मुझे ऐसे होने चाहिए। ये देखिए इसी प्रकार मैं सारे कर लूँगी। आप देख सकते हैं मैंने सारे आलू को चिप्स बना लिए। ये देखो, ये स्किन के साथ था, ऐसे है, और ये ऐसे है। ऐसे ग्रेटर से आप कर सकते हैं। चिप्स कटर होता है ये, और ऐसा भी होता है, और एक डिज़ाइन वाला होता है, इससे डिज़ाइन आता है। अगर आपके पास जो भी हो उससे आप बना सकते हैं। अब हम क्या करेंगे, ये हमारे पास है, ये हम एक प्लेट लेंगे ये वाली। हमें अब माइक्रोवेव में रखना है, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, माइक्रोवेव प्रूफ जो है प्लेट चाहिए हमारे को। ऐसी प्लेट लेंगे, और ये जो मेरे पास चिप्स हैं इनमें ऑयल लगाएंगे। तो मैं ऑयल लगाने का तरीका आपको बता सकती हूँ। ये देखिए, एक पॉलीथीन लेंगे, उसमें सारे चिप्स डाल देंगे। और इसमें हम 2 टीस्पून के लगभग तेल डाल देंगे। आप कोई सा भी रिफाइंड ले सकते हैं, ऑलिव ऑयल भी ले सकते हैं। और थोड़ा सा नमक भी इसमें डाल देंगे, और इसको आपस में ऐसे ऐसे मसल लेंगे ताकि सारा ऑयल और नमक इसमें मिक्स हो जाए। मैं आपको दिखाती हूँ। ये तो आप प्लेट में भी इसको रख के अरेंज करके तेल ऊपर से ब्रशिंग कर सकते हैं इससे, तो वो भी मैं आपको दिखा दूँगी। अब ये देखिए हमारा तेल भी लग गया इनको। इससे कम तेल लगता है, इसलिए मैंने ऐसे हम इसको अरेंज करेंगे ताकि एक के ऊपर एक ना आए। अलग अलग करेंगे तभी हमारे अच्छी तरह से ये बनेंगे चिप्स। ये देखिए मैं ऐसे ही आपको करके दिखा रही हूँ। जितने बड़े आलू होंगे उनके बड़े चिप्स बनेंगे आपके। आलू पुराने ही होने चाहिए, नए आलू के चिप्स अच्छे नहीं बनते। ये देखिए सारे मैंने अरेंज कर दिए जितने प्लेट में आ सकते थे। एक के ऊपर ओवरलैप नहीं होने चाहिए। अब मैं आपको बताती हूँ कि आप ब्रश से कैसे इसको कर सकते हैं। ये जैसे ऑयल ले लिया हमने, तो इससे ब्रशिंग आप कर सकते हैं इसके ऊपर, और नीचे भी प्लेट को ग्रीस कर सकते हैं आप, ताकि हमारे ये चिपके ना। ये देखिए अब ये हमारे तैयार है। अब हम इसको माइक्रोवेव में 5 मिनट के लिए हाई पावर पे रखेंगे। ये देखिए 5 मिनट मैंने माइक्रोवेव को ऑन कर दिया है, 5 मिनट के लिए हाई पावर पे। अब हम इसको रख देंगे, फिर हम देखेंगे कैसे होता है। अभी इसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ 5 मिनट के बाद। देखिए 5 मिनट हो गए हैं, हम देखते हैं हम क्या कंडीशन है। अभी ये पूरी तरह से हुए नहीं है, अभी हम इसको 2 मिनट और करेंगे।
2 या 3 मिनट फिर आपको मैं दिखाती हूँ। 3 मिनट के लिए रखती हूँ। अपने अपने ओवन पे डिपेंड करता है, जितने पावर का होगा उतनी जल्दी होंगे। तो ये मेरे 7 या 5 से 7 मिनट लगेंगे इसको। तो अभी मैं देखती हूँ, मैं आपको दिखाती हूँ। आप देख सकते हैं मेरे 8 मिनट पूरे हो गए हैं, इसमें बस थोड़ी सी देर रह गई है। तो मैं आपको दिखाती हूँ। ये एक बात आपको ध्यान रखनी पड़ेगी, मॉइस्चर बिल्कुल नहीं होना चाहिए। बिल्कुल कपड़े से पहुँच के आप रखेंगे, जितना सूखे होंगे उतनी जल्दी पकेंगे। अगर थोड़ा सा ही मॉइस्चर होगा इसमें आलूओं में तो वो उसको टाइम लगेगा पकने में। ये देखिए पूरे हो गए, हम देखते हैं कैसे बने। ये देखिए आप देख सकते हैं, ये हमारे अभी मेरे को 8 मिनट हुए हैं। अगर मैं इसको 2 मिनट और रखूंगी तो ये और हो जाएगी अच्छी। इसको मैं 2 मिनट और रख लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाती हूँ। ये मैंने 2 मिनट अभी इसको और रखा था, और ये हो गए हैं और ऑलमोस्ट ये बन गए हैं। मैं अब आपको दिखाती हूँ। ये आप देख सकते हैं, ये देखिए, ये मैं अब आपको निकाल के दिखाती हूँ। आप देख सकते हैं मैंने 10 मिनट इसको माइक्रोवेव किया है, मतलब हाई पावर पे। तो अपने माइक्रोवेव की पावर के ऊपर डिपेंड करता है, नहीं तो 8 से 10 मिनट लग जाते हैं। आप देख सकते हैं कितने अच्छे बने हैं हमारे। ये देखिए, आप बच्चों को झटपट से बना के दे सकते हैं। इसमें ऑयल भी नहीं लगता और बड़ी इजीली बन जाते हैं। ये आप देख सकते हैं इसका क्रंच कितना है। ये देखो कितना अच्छा क्रंच है। मैं आपको सर्व करके दिखाती हूँ। आप देख सकते हैं ये मेरे आलू चिप्स बनकर तैयार हैं। ऐसे मैं बाकी के बना लूँगा, ये दिखाने के लिए आपको बनाया थोड़े से। तो 8 से 10 मिनट आपको रखना पड़ेगा माइक्रोवेव में, और मॉइस्चर बिल्कुल नहीं होना चाहिए। आलू आप छील के पहले धो के उसको छील के सुखा लें, कम से कम कपड़े से पोंछ लें, फिर उसको कद्दूकस के साथ चिप्स बना के, तो फिर उसको प्लेट में ग्रीस करके या ऊपर ऑयल लगा के और नमक छिड़के। अब आप इसमें नमक या काली मिर्च डाल सकते हैं या चाट मसाला डाल सकते हैं। मैंने नमक पहले डाल दिया था, मैं कुछ नहीं डाल रही हूँ। आप बनाइएगा, खाइएगा और अपने बच्चों को बना के दीजिए, एंजॉय कीजिएगा। मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और धन्यवाद। ये देखिए, ये इसका क्रंच कितना अच्छा है। ये देखिए, ये बड़े क्रंची बने हैं। ये देखिए, आप ज़रूर बनाइएगा। थैंक यू।